सुबह उठकर लगे ताजा समन, चाय कॉफी ना हो उलझन, त्वचा पर दिखे एक अलग ही चमक। कैसे हो आप सब गाइस? जैसे अभी मौसम चेंज हो रहा है तो इसमें खांसी होना एक स्वाभाविक है। रुकिए, अगर आपको खांसी और गले में दर्द है तो ये वीडियो आपके लिए। खांसी और गले में दर्द तो ये घरेलू उपाय एक बार जरूर आजमाएं। पहला, 1 चम्मच शहद में थोड़ा सा अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 बार लें। इससे गले को आराम मिलता है और खांसी कम होती है। दूसरा, गुनगुने पानी में नमक मिलाकर इसके गरारे करें। इससे गले की सूजन कम होती है और गले को आराम मिलता है। तीसरा, दिन में 2 से 3 बार हल्दी वाला दूध पिएं। इससे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है। गाइस, ऐसी ही हेल्थ और मोटिवेशनल वीडियो के लिए माया हेल्थ मिशन चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि कमिंग नेक्स्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।